सोनमर्ग में भयानक बर्फीला तूफान आया जिसमें कई गाड़ियां दब गईं। पहाड़ों की छोटी से बर्फ का तूफान नीचे की ओर आया। इस दौरान लोग अपनी जान बचाने के लिए भागते हुए नजर आए। कई लोग इस तूफान की चपेट में आ गए, हालांकि किसी की जान नहीं गई है। जम्मू कश्मीर में भारी बर्फबारी हुई है और मौसम विभाग ने चेतावनी दी है।